हाय एवरीवन, दिस इज हितेन पवार। और एक आर्टिस्ट को हमेशा एक बहुत अच्छी चीज की जरूरत है, वो है मैनेजमेंट की, प्रॉपर मैनेजमेंट की। और आज का जो मेरा इवेंट है वो स्पॉन्सर्ड है और हमारे इवेंट को पूरा संभाल रहे हैं आर्टिस्ट बाय नेचर के हमारे सुमित भाई। प्लीज सुमित भाई एक बार यहाँ आइए आप। ये हमारे सुमित भाई हैं, हमारे बहुत सीनियर हैं, आदरणीय हैं और इनको पता है आर्टिस्ट के साथ कैसे रहा जाता है और आर्टिस्ट को क्या क्या चीजें ऑन स्टेज ऑफ स्टेज जरूरत है। सो प्लीज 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 हम लोगों को फॉलो कीजिए और सुमित भाई की कंपनी आर्टिस्ट बाय नेचर को हमेशा सपोर्ट कीजिए।